अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मौजूद हूँ बाटी गेट दाता दरबार पर। ये बाटी गेट है, ये मेट्रो स्टेशन है बाटी चौक। आज मैं आपको विज़िट करवाने वाला हूँ दाता दरबार। चलें मेरे साथ, चलते हैं दाता दरबार। ये रोड क्रॉस करने लगा हूँ। ये गजुमता की तरफ जा रहा है रोड, आगे से MO कॉलेज। ये एक तरफ से ट्रैफिक आ रही है, दूसरी तरफ से जा रही है। ये लाहौर का सबसे बिजी एरिया है दाता दरबार। वो रोड बनने की वजह से इस रोड पे ट्रैफिक थोड़ी सी कम हो गई है। एक रोड मैंने क्रॉस कर दिया है, अब ये वाला रोड मैंने क्रॉस करूँगा। जो आप देख रहे हैं मेट्रो के जो पुल है, इसके नीचे इन्होंने जगह वगैरह लगा दिया है ताकि इधर से डायरेक्ट कोई ना क्रॉस हो, उस साइड से क्रॉस करके जो भी आना चाहिए आए। शाम का टाइम है, बहुत रश है। ये सारा जूतियों का एरिया है, मैंने अंदर ही टो चुका हूँ। वहाँ से तो गाड़ी वीडियो नहीं बनाने दे रहे थे, जहाँ पर मैंने अपनी जूती जमा कराई है। सामने वज़ू खाना बना हुआ है, जिससे वज़ू करते हैं। हाँ जी, मैंने वज़ू कर लिया है, तो अब चलते हैं दाता दरबार के अंदर। इसमें सारा वाइट संगमरमर यूज़ किया हुआ है। ये इसका पुराने दौर में गेट था। 2010 से पहले यहाँ से लोग इंटर होते थे, लेकिन बाद में इधर हादसा हुआ, उसकी वजह से ये बंद कर दिया गया। अब यहाँ से ही लोग इंटर होते हैं, जहाँ से तलाशी वगैरह होती है, उसके बाद फिर अपना इंटर हो जाता है। चलिए अब चलते हैं दाता दरबार की तरफ। मैं आपको विज़िट कराता हूँ कितना इसका काम हो चुका है। कंस्ट्रक्शन का काम बहुत ज़ोरों शोर से जारी है। ये इसकी जो हॉल है, इसके नीचे बेसमेंट है, जहाँ पे गाड़ी खड़ी करने की जगह है, बहुत वसी। बहुत इसको वसी कर रहे हैं। ये सामने मेट्रो का पुल है, वो सामने बाटी गेट है, और ये भी इधर भी सारा अभी काम होना है। अब जिस सिर्फ दाता दरबार का बहुत जो गुम्बद वगैरह वो इसी का काम हो रहा है। तो आपको नक्शा वगैरह भी दिखाऊंगा, किस नक्शे के तौर पर इसको बनाया जाना है। पहले वाला गुम्बद है वो अंदर ही रहना है, इसके ऊपर बहुत बड़ा गुम्बद बनाया जाता है। मैं जा रहा हूँ पानी के हौज़ की तरफ, यहाँ पर पानी का हौज़ रखा हुआ है। ये जी पानी का हौज़।
ये आप देख रहे हैं, ये इसी तरह का बिल्कुल तैयार होगा। अस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल ऐसा ही इसको बनाया जाएगा। तो ये साथ गुंबद होगा इसके दरमियान में, जो पुराने वाला है, इसके ऊपर ये बड़ा वाला गुंबद बनेगा। ये नीचे है ख्वाजा अजमेरी ख्वाजा गरीब नवाज़ का हुजरा है। ये भी ऐसे ही एक साइड पे, यानी कि इसको भी रीन्यू किया जाएगा। मस्जिद के महराब ऐसे ही रहेंगे। ये मस्जिद वाली साइड बिल्कुल कहते हैं कि ये ऐसे ही रहेगी। ये नीचे जाने की जगह है, यहाँ से नीचे लंगर खाने वगैरह हैं। मस्जिद के बिल्कुल सामने सीढ़ियाँ नीचे जाती हैं। ये सीढ़ियाँ उस साइड से भी नीचे जा रही है, इस साइड से नीचे जा रही हैं। यहाँ से सामने वज़ू खाने हैं, वज़ू खाने के साथ ही क्या कहते हैं लंगर खाने बने हुए हैं। ये पाकिस्तान के लाहौर शहर में वाक़ है। कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है। इंशाल्लाह जब बन के तैयार होगा तभी पता चलेगा ये कितना बड़ा है। अभी तो हम सिर्फ अंदाज़ा ही लगा सकते हैं, पिक्चर में सिर्फ दिखा ही सकते हैं। सो ब्यूटीफुल। ये पाकिस्तान के सबसे बड़े मज़ारों में से एक मज़ार है दादा दरबार का, और दुनिया का और एशिया का सबसे बड़ा मेला भी इसी दरबार को लगता है। ये आप देख रहे हैं, बिल्कुल गुंबद बनेगा बड़ा। ये इन्होंने गुलाई ऊपर से डालती है, यहाँ पे बहुत बड़ा गुंबद बनेगा। ये मस्जिद की मीनार है। इनकी हाइट बहुत ज़्यादा है। ये मस्जिद है। मस्जिद के अंदर बेसिक मैं विज़िट कराऊंगा आपको, ओपन ही है तो मैं आपको विज़िट कराऊंगा लाजमी। पाकिस्तान के सबसे बड़े लाहौर शहर में वाक़ है। अगर आपने मेरा अभी तक चैनल फॉलो नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और आने वाली हर वीडियो आपके तक पहुंचती रहे।
चलते हैं बस मस्जिद के अंदर। मस्जिद बहुत बड़ी मस्जिद है, तख्त दरबार मस्जिद। ये जी मस्जिद के अंदर की साइड। लोग सोए हुए हैं। बहुत बड़ी मस्जिद है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली एक वीडियो में। अगर किसी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक हर वक्त पहुंचती रहे। बाहर से देखने से तो ये ब्लैक शीशे लगते हैं, लेकिन अंदर से ये बिल्कुल बाहर की तरफ बिल्कुल ठीक दिखाई देता है। अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं अगली एक वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।